Hello everyone, welcome to the video lecture series of Mathematics 4. The subject code is KAS302/KAS402 and here we are in lecture number 4 of unit number 4. So in the previous lecture, humne is unit ka sabse important topic finish kiya, that is called Bayes theorem. So Bayes theorem kya hai, statement hai ya directly question hai ki kis tarah se hum ek event ke khatam hone ke baad dusre event ke happening hone ki probability ko calculate karte hain. Right, so it is a very important and I hope कि आपने इस lecture को अच्छे से cover up कर लिया हो. Now अब अगर मैं इस unit में आगे बात करूं, so इस unit के आगे में जो main topics हैं वो है हमारे distribution, जहां पे आपको three types के distribution cover करने हैं, binomial, poisson and normal. या अगर मैं उन्हें दो category में classify करूं तो one is called discrete and one is called continuous distribution. So distribution पे जाने से पहले यहाँ पे distribution क्या है, क्या होता है, random variable, discrete random variable क्या है या continuous random variable क्या है और किस तरह से actually हम probability distribution को show करते हैं. And once we know the probability distribution, then we can calculate the value of mean and variance also. तो इन्हीं सब चीजों को जानने के लिए मैंने basic lectures यहाँ पे रखे हैं तो हमें discrete random variable के बारे में थोड़ी सी knowledge, understanding बन जाए. So, क्या है discrete random variable? जानने के लिए अपना lecture start करते हैं on discrete random variable. So, discrete random variable. अब उससे पहले अगर मैं आपको बात बोलूं random variable क्या है? So, random variable का मतलब है अगर कोई event आपका happen हो रहा है, कोई भी trial perform किया जा रहा है, उसमें कोई भी event है, so वहाँ पे random variable मतलब कोई भी एक ऐसा variable जो उस event से related, यानी sample space से कोई भी value यहाँ पे ले सकता है, that is called the random variable. अब यहाँ पे discrete word लगा है और एक continuous आप पढ़ेंगे. Basically random variable is divided into two category, one is called discrete and one is called continuous. So discrete random variable का मतलब क्या होगा? If you have the random variable value that is countable in nature, right? अगर मैं इसको define करूँ, the discrete random variable has countable number of distinct values, that is called the discrete random variable. जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है example के तौर पे, x can take any value 1, 4, 5, 7 is a discrete random variable. But वहीं पे अगर x की value यहाँ पे countable नहीं है, right? If x can take any value from minus infinity 0 to plus infinity, then in that case this is called the continuous random variable, जिसकी बात हम आगे करेंगे, right? But फिलहाल discrete का मतलब क्या है? Random variable जो कोई भी value access कर सकता है in real values और उसके बाद अगर वो values countable हैं, then it is called the discrete random variable. राइट अब जब आपको एक रैंडम वेरिएबल पता चल गया तो यहां पे एक इंपॉर्टेंट कांसेप्ट बनता है, व्हाट इज प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन एंड व्हाट इज प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन. तो अब अगर मैं बात करूं, एक सिंपल रैंडम वेरिएबल है x, इट कैन टेक द वैल्यू डिफरेंट वैल्यूज लाइक x1, इट कैन टेक द वैल्यू x2, इट कैन टेक द वैल्यू x3, लाइक इट कैन टेक द वैल्यू x4, राइट? सो x कैन टेक द वैल्यू x1 x2 x3 x4 डॉट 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 xn, तो भी तो डिस्क्रीट ही कहलाएगा, इट हैज n डिस्क्रीट वैल्यूज ओवर हियर. और अगर इन्हीं x के लिए मैं आपको बोलूं कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी, राइट? प्रोबेबिलिटी व्हेन x इज इक्वल टू स्मॉल x, राइट? प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कीजिए p ऑफ कैपिटल x की, तो p ऑफ कैपिटल x का मतलब क्या है कि वी आर कैलकुलेटिंग व्हेन कैपिटल x इज इक्वल टू इसके अकॉर्डिंग व्हेन कैपिटल x इज इक्वल टू x1, इसके अकॉर्डिंग व्हेन कैपिटल x इज इक्वल टू x2. सो ये प्रोबेबिलिटी किसके बराबर होगी? ये प्रोबेबिलिटी बराबर होगी प्रोबेबिलिटी ऑफ x1. This is equal to probability of x2. तो यहाँ पे बोला था probability mass function. जी हाँ, probability of random variable x is equal to small x is given by simply p of x, any probability of happening of that particular event x, right? So this is called the probability mass function. In short, PMF. राइट और इस पीएमएफ को, यानी अगर इस वैल्यूज को हम एक टेबल में रिप्रेजेंट कर रहे हैं लाइक दिस कि वी हैव डिफाइंड ऑल द पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स एंड वी हैव डिफाइंड द प्रोबेबिलिटी फॉर एवरी वैल्यू ऑफ एक्स, देन दिस पर्टिकुलर टेबल इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन. राइट, सो दोनों ही टर्म में डिफरेंस समझ जाइएगा. प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन अगर आपको आता है बनाने के लिए, जो नॉर्मली क्वेश्चन में आएगा, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन बनाइए. सो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब कि वी हैव टू डिफाइन ऑल द वैल्यूज दैट द एक्स कैन कंटेन एंड उसी पॉसिबल एक्स के लिए सारे की सारी प्रोबेबिलिटी वैल्यूज भी मुझे डिफाइन करनी है. लाइक इसीलिए मैंने एग्जांपल भी रखा है. सपोज एग्जांपल के तौर पे इस प्रॉब्लम को कंसीडर करते हैं, वी विल गेट बेटर अंडरस्टैंडिंग क्या है ये प्रॉब्लम. इन एन एक्सपेरिमेंट 3 कॉइंस आर टॉस साइमल्टेनियसली, इफ द नंबर ऑफ हेड्स इज द रैंडम वेरिएबल, फाइंड द प्रोबेबिलिटी फंक्शन फॉर दिस रैंडम वेरिएबल. नाउ इन एन एक्सपेरिमेंट 3 कॉइन्स आर टॉस साइमल्टेनियसली, यानी कि अगर 3 कॉइन्स आप टॉस करेंगे तो सबसे पहली चीज है आपका सैंपल स्पेस क्या बनेगा. तो अगर मैं 3 कॉइन साइमल्टेनियस टॉस करूं तो मुझे मिल सकता है तीनों कॉइन्स पे ट्रिपल हेड, मुझे मिल सकता है दो पे हेड एक पे टेल, मुझे मिल सकता है हेड टेल हेड,
मुझे मिल सकता है हेड टेल टेल, आई विल गॉट दिस इज टेल हेड हेड, नेक्स्ट वन इज टेल हेड टेल, द नेक्स्ट वन इज टेल टेल हेड एंड द लास्ट वन इज टेल टेल टेल. तो दीज आर द एट कॉम्बिनेशन बेसिकली जो हमें यहाँ पे मिल सकते हैं व्हेन द थ्री कॉइंस आर टॉस्ड साइमल्टेनियसली. अब वो कहता है नंबर ऑफ हेड्स इज द रैंडम वेरिएबल. अब अगर आप इस पूरे सैंपल स्पेस में देखेंगे तो यहाँ पे नंबर ऑफ हेड्स आने की पॉसिबिलिटीज क्या है, माइट पॉसिबल तीनों कॉइन्स पे नंबर ऑफ हेड्स आ जाए, यानी आई गॉट थ्री नंबर ऑफ हेड्स. माइट पॉसिबल दो कॉइन्स पे हेड हो और एक कॉइन पे टेल हो, यानी कि आई गॉट टू नंबर ऑफ हेड्स. माइट पॉसिबल केवल मुझे एक कॉइन पे हेड मिले और माइट पॉसिबल मुझे एक भी कॉइन पे हेड ना मिले. दैट मीन्स इफ एक्स denotes the random variable, that is x is the number of heads. So this x can take any value 0, 1, 2, 3. Right? So our x jo hai, jo random variable, usme value 0, 1, 2, 3 kuch bhi aa sakti hai. Ab इसके अगेंस्ट मुझे क्या कैलकुलेट करना है, इसके अगेंस्ट मुझे कैलकुलेट करना है प्रॉबिलिटी. तो प्रॉबिलिटी क्या कहती है, प्रॉबिलिटी ऑफ x व्हेन x इज इक्वल टू जीरो, यानी प्रॉबिलिटी ऑफ व्हेन x इज इक्वल टू जीरो, दैट मीन्स इक्वल टू प्रॉबिलिटी ऑफ p0, प्रॉबिलिटी p0, p0 का मतलब जीरो हेड आने की क्या प्रॉबिलिटी है. सो अगर आपके पास सैंपल स्पेस है तो इसमें जीरो हेड कम आने के चांसेस हैं, जीरो हेड आने का चांस केवल और केवल एक ही कॉम्बिनेशन है आउट ऑफ टोटल कॉम्बिनेशन 8. सो व्हाट इज द प्रॉबिलिटी, प्रॉबिलिटी इज 1/8. राइट, सिमिलरली अगर आप देखें एक हेड आने की क्या पॉसिबिलिटी है, सो एक हेड आने के लिए हमारे पास कौन से पॉसिबल केस हैं, दिस इज द पॉसिबल केस नंबर वन, दिस इज पॉसिबल केस नंबर टू, दिस इज पॉसिबल केस नंबर थ्री. तो दे आर थ्री पॉसिबल केसेस जहां पे हमें सिंगल हेड मिल सकता है. सो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी, दैट इज 3/8. टू हेड्स आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो टू हेड्स आने के केस देख लीजिए, एक ये रहा एक ये है एंड दिस इज द थर्ड वन, तो अगेन दे आर थ्री आउट ऑफ एट केस. राइट, और थ्री हेड्स आने की पॉसिबिलिटी, यानी तीनों कॉइन में तीनों पे हेड आ जाए, तो उसके लिए केवल और केवल एक ही पॉसिबिलिटी है. सो द प्रोबेबिलिटी इज 1/8. तो दिस टाइप ऑफ टेबल, राइट, विच कंटेन्स व्हाट, विच कंटेन ऑल द पॉसिबल वैल्यूज ऑफ योर रैंडम वेरिएबल एज वेल एज द प्रोबेबिलिटी कैलकुलेशन ऑफ द रैंडम वेरिएबल, दिस टेबल इज कॉल्ड प्रोबेबिलिटी फंक्शन और प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फॉर दिस रैंडम वेरिएबल. तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है, आपसे प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन पूछता है, प्रोबेबिलिटी फंक्शन पूछता है, देन आपको यहां पे हर एक वैल्यू को कैलकुलेट करना पड़ेगा एक्स के लिए एंड देन हर एक वैल्यू के लिए प्रोबेबिलिटी की वैल्यू. नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है यहाँ पे डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल से रिलेटेड, दैट इज मीन एंड वेरियंस ऑफ डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल कैसे कैलकुलेट किया जाता है. तो एज वी ऑलरेडी शोन कि हमने टेबल बनाना सीख लिया है कि व्हाट इज द कैपिटल एक्स, कैपिटल एक्स कैन टेक एनी वैल्यू एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री डॉट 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 एक्स एन, और अगर इनकी कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी पी वन पी टू पी थ्री है और सब टू पी एन, तो यहाँ पे मीन कैसे कैलकुलेट करूंगा. मीन कैलकुलेट करने के लिए सिंपल सा फंडा है, दैट इज एक्स आई इंटू पी आई समेशन, यानी कि दिस एक्स मल्टीप्लाई बाय इट्स प्रोबेबिलिटी, दिस एक्स मल्टीप्लाई बाय प्रोबेबिलिटी, दिस एक्स मल्टीप्लाई बाय प्रोबेबिलिटी, एड ऑन कर दीजिए, वी गॉट द मीन वैल्यू एंड मीन वैल्यू इज डिनोटेड बाय म्यू. ऑल्सो यहाँ पे एक चीज और याद रखिएगा, आपके लिए यहाँ पे नई चीज दे रहा हूँ, दैट इज इट इज दिस मीन इज ऑल्सो कॉल्ड एक्सपेक्टेड वैल्यू. इसे हम कैपिटल ई और कैपिटल एक्स से भी नोट करते हैं, दैट मीन्स एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ रैंडम वेरिएबल एक्स, दैट इज नथिंग बट द मीन. और वेरियंस क्या होता है, वेरियंस सिग्मा स्क्वायर इज कैलकुलेट बाय समेशन प्रोबेबिलिटी की वैल्यू पी आई मल्टीप्लाई बाय एक्स माइनस म्यू होल स्क्वायर, एक्स आई माइनस म्यू होल स्क्वायर. तो जो भी आपके पास एक्स आई है उसमें से म्यू को माइनस करेंगे, स्क्वायर करेंगे, प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई करेंगे, देन वी गेट द वेरियंस. और वेरियंस का अंडर रूट क्या होता है, दैट इज स्टैंडर्ड डेविएशन. सो वंस यू मेक द टेबल, राइट, जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में किया, अगर हमने यहाँ टेबल बना लिया देन मैं इजिली मीन ऑफ वेरियंस कैलकुलेट कर सकता हूँ. अदरवाइज यहाँ पे टू मार्क्स का क्वेश्चन बन जाता है शॉर्ट टाइप, कि आपको टेबल मेंशन होती है क्वेश्चन में, लाइक दिस टेबल इज मेंशन, एक्स गिवन है, पी एक्स गिवन है, वी हैव टू कैलकुलेट द स्टैंडर्ड डेविएशन फॉर द फॉलोइंग डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन. और स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए अगर आप फॉर्मुला देखें तो स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए क्या चाहिए, स्टैंडर्ड डेविएशन मीन सिग्मा, और सिग्मा के लिए यानी कि मैं पहले सिग्मा स्क्वायर कैलकुलेट करूं, और सिग्मा स्क्वायर को कैलकुलेट करने के लिए आई नीड प्रोबेबिलिटी एंड एक्स आई माइनस म्यू होल स्क्वायर, वे म्यू इज व्हाट, म्यू इज मीन. तो अगर आपको स्टैंडर्ड डेविएशन या वेरियंस पूछा जाता है सिग्मा स्क्वायर, तो मुझे पहले म्यू कैलकुलेट करना ही पड़ेगा. और म्यू कैलकुलेट करने का मतलब है कि मुझे यहां पे कॉलम कंटेन करना पड़ेगा जिसमें क्या वैल्यू हो जाएगी, एक्स इंटू पी एक्स. तो इनकी मल्टीप्लाई कर दूं तो 8 इंटू 1 बाई 8 दैट इज 1, 12 इंटू 1 बाई 6 2, 16 इंटू 3 बाई 8 दैट बिकम 6, 20 इंटू 1 बाई 4 दैट बिकम 5, 24 इंटू 1 बाई 12 दैट बिकम 2. और अगर आप इसे सम करेंगे तो 6 प्लस 3 9, 9 प्लस 5 14 प्लस 2 16, तो यहां पे आपकी म्यू की वैल्यू हो जाएगी 16 सिंपली. तो जस्ट राइट डाउन द फॉर्मुला और यू कैन मेक अ सिंपल दिस काइंड ऑफ टेबल, राइट, कि आप एक x ले लीजिए, एक px क्वांटिटी ले लीजिए और उसके बाद x into px का कॉलम दिखा दीजिए, तो यहाँ पे सम करेंगे, दिस सम इज नथिंग बट द म्यू वैल्यू.
क्यों? क्योंकि यही टेबल फर्दर कैलकुलेशन करने के लिए इजी है. जब मुझे वेरियंस कैलकुलेट करना है तो आई नीड व्हाट, पी ऑफ एक्स यानी प्रोबेबिलिटी वैल्यू मल्टीप्लाई बाय समेशन, ये कहता है पी आई एक्स आई माइनस म्यू होल स्क्वायर. नाउ व्हाट इज म्यू? म्यू सिग्मा. तो दैट मींस एक्स आई माइनस सिग्मा होल स्क्वायर यानी 8 माइनस 16 होल स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय पी एक्स, वी गॉट दिस वैल्यू, राइट. सो जैसे हम स्टार्ट में करते हैं यूनिट नंबर 3 में, अभी हमने सीखा है, यहाँ पे यूनिट नंबर 3 एक सिंपल स्टैटिस्टिक्स पोर्शन आ गया कि आपको ये वैल्यू कैलकुलेट करनी है प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई बाय एक्स माइनस म्यू होल स्क्वायर. तो सेम इस तरह से कैलकुलेट करते जाइए, लाइक 12 माइनस 16 होल स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय प्रोबेबिलिटी, 16 माइनस 16 होल स्क्वायर यानी जीरो हो जाएगा, 20 माइनस 16 होल स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय पी एक्स, एंड 24 माइनस 16 होल स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय दिस पी एक्स, यू विल गेट द वैल्यू. और जब मैं इनका समीशन कर दूंगा, दिस 20 रिप्रेजेंट व्हाट, दैट इज सिग्मा स्क्वायर. बट क्वेश्चन में क्या पूछा गया? क्वेश्चन पूछा गया स्टैंडर्ड डेविएशन. सो व्हाट इज स्टैंडर्ड डेविएशन? स्टैंडर्ड डेविएशन इज सिग्मा, दैट इज अंडर रूट ऑफ 20, राइट. सो दोनों कैटेगरी के क्वेश्चंस अवेलेबल हैं, आपको दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पुटअप हो सकता है. आइदर टेबल गिवन है, यू विल कैलकुलेट द मीन एंड द वेरियंस सिंपली इन 2 मार्क्स क्वेश्चन, और ये भी सिंपल एक 2 मार्क्स का ही क्वेश्चन है जहां पे आप लोगों ने प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कैलकुलेट किया है, राइट. अब अगर मैं इन दोनों ही वैल्यूज को एक साथ मर्ज कर दूं, राइट, दिस इज द टाइप ऑफ क्वेश्चन, एन अर्न कंटेन्स 4 white and 3 red balls, 3 balls आर ड्रॉन विद रिप्लेसमेंट फ्रॉम दिस अर्न, राइट. तो मेरे पास एक अर्न हो गया, उस अर्न के अंदर मेरे पास है 4 white and 3 red balls, और वो कहता है 3 red balls मुझे यहाँ पे ड्रॉ करना है, 3 red balls बाहर निकालनी है विद रिप्लेसमेंट. विद रिप्लेसमेंट का मतलब कि हम एक बार बाहर निकालेंगे, फिर वापस रिप्लेस कर देंगे, फिर बाहर निकालेंगे, फिर रिप्लेस कर देंगे, ये प्रोसेस चलेगा, दैट इज कॉल्ड विद रिप्लेसमेंट. देन क्वेश्चन कहता है फाइंड म्यू सिग्मा स्क्वायर एंड सिग्मा फॉर द नंबर ऑफ रेड बॉल ड्रॉन, यानी कि अगर मुझे म्यू सिग्मा स्क्वायर सिग्मा चाहिए तो डैट मीन्स मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए पहले टेबल, व्हाट इज द रैंडम वेरिएबल पॉसिबल वैल्यूज एंड द कॉरस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटीज, राइट. और यहाँ पे रैंडम वेरिएबल किसको सिलेक्ट करने के लिए बोल रहा है? फॉर द नंबर ऑफ रेड बॉल्स ड्रॉन, यानी कि अगर आप 3 बॉल इस बैग में से अर्न में से आप बाहर निकाल रहे हो तो उन 3 बॉल के रेड बॉल होना इज माय सक्सेस, इज माय रैंडम वेरिएबल. सो अगर मैं कहता हूं कि मेरा रैंडम वेरिएबल एक्स है जो कि आपके रेड बॉल को शो कर रहा है, सो माइट पॉसिबल, अब ये कौन कौन सी वैल्यू ले सकता है? तो कौन कौन सी ले सकता है? जब आपने इस बैग में से 3 बॉल बाहर निकाली तो माइट पॉसिबल दे 3 आर ऑफ व्हाइट बॉल्स, राइट. तो एक भी रेड बॉल ना आए, करेक्ट. या आपके पास जब आपने 3 red balls बाहर निकाली, मतलब 3 balls हमने बाहर निकाली, उनमें से 2 white हो जाए 1 red हो जाए, तो 1 red हो सकती है, या 1 white हो जाए 2 red हो जाए, और या फिर तीनों की तीनों रेड हो जाए. यही पॉसिबल कॉम्बिनेशन मेरे पास हो सकते हैं, मतलब पॉसिबल कॉम्बिनेशन से सेंस पॉसिबल नंबर ऑफ रेड बॉल्स जो हमारे इस क्वेश्चन में बन सकते हैं, राइट. तो ये आपको क्वेश्चन में देखना होगा कि वो कौन सी वेरिएबल को, कौन से इवेंट को रैंडम वेरिएबल असाइन करने को बोल रहा है. तो यहाँ पे रैंडम वेरिएबल कौन है? नंबर ऑफ रेड बॉल ड्रॉन. सो इसलिए मैंने यहाँ पे एक्स कंसीडर किया कि नंबर ऑफ रेड बॉल्स कैसे हो सकती है. 3 बॉल आप बाहर निकाल रहे हो, 0 red हो सकती है, 1 red हो सकती है, 2 red हो सकती है, या तीनों की तीनों रेड हो सकती है. नाउ द सेकेंड टर्न इज व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी, राइट, व्हेन 0 red ball ड्रॉन फ्रॉम दिस अर्न. अगर यहां से 0 red ball बाहर आ रही है तो उसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, राइट. तो अब यहां पे प्रोबेबिलिटी की बेसिक डेफिनेशन इसलिए मैंने आप लोगों को बताई है, बेसिक मेथड इसलिए समझाया ताकि आप लोग यहां प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर सको. सो प्रोबेबिलिटी क्या कहती है? कि नंबर ऑफ फेवरेबल आउटकम डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स. तो अगर मैं टोटल आउटकम्स की बात करूं तो दे आर 7 balls और 7 में से अगर 3 बाहर निकालना तो टोटल आउटकम बिकम 7C3, और अगर आप 7C3 को सॉल्व करेंगे 765 डिवाइड बाय 321 यू विल ऑलवेज गेट 35, राइट. तो ये हो गया हमारा टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स. अब पहला केस क्या कहते हैं? अगर हम कहते हैं 0 red balls, यानी कि मेरे पास फेवरेबल केस में क्या है? 0 red ball. तो तीनों की तीनों बॉल कौन सी हो गई? व्हाइट हो गई ना. सो यानी यहां पे ऊपर फेवरेबल केस क्या बन जाएगा? फेवरेबल केस बन जाएगा 4C3, क्योंकि व्हाइट बॉल्स आएंगी ना, 3 ball की तो प्रोबेबिलिटी रखनी है, बट रेड उसमें से एक भी नहीं है. सो आंसर इज 4C3. अब अगर 4C3 को सॉल्व करूं सो आई विल गेट 4 × 3 × 2 डिवाइडेड बाय 3 × 2 × 1, दैट मीन्स 4. सो 4/33, दिस 4/33 इज द वैल्यू व्हेन द रेड बॉल्स ड्रॉन इज 0, राइट. तीनों की तीनों कौन सी बॉल आ गई? व्हाइट बॉल आ गई. अब इसी तरह से अगर हम इसको देखें सेकेंड केस, जब रेड बॉल 1 है, तो अगर रेड बॉल 1 है आउट ऑफ 3, तो 3 ball बाहर निकालने के लिए फिर से वही रहेगा 7C3, दैट इज आंसर 35, राइट. बट अब की बार 1 red ball है तो बची हुई 2 ball कौन सी होंगी? बची हुई 2 ball हो जाएंगी व्हाइट, यानी 2 ball व्हाइट एंड 1 ball रेड, दिस इज द केस. तो उसकी क्या फेवरेबल आउटकम होंगे? 4
सी टू, क्योंकि चार में से दो आपकी व्हाइट है और एक रेड है, तो मल्टीप्लाई 3C1 एंड बाय दिस मल्टीप्लीकेशन, ये भी मैंने आपको क्लियर किया था कि दिस आर द इवेंट साइमल्टेनियसली, राइट, जब दो व्हाइट और एक बॉल, तीनों बॉल एक साथ बाहर आ रही है, तो दिस आर द साइमल्टेनियसली इवेंट, दैट्स वाई मल्टीप्लीकेशन। तो 4C2 into 3C1 आप सॉल्व करेंगे तो ये आपको मिलेगा 18/35, राइट। 4C2 को सॉल्व कीजिए, 4 × 3 / 2 × 1, सो यहां से बचा 6, और 6 × 3 = 18, तो ये वैल्यू बनी 18/35। सिमिलरली व्हेन द टू रेड बॉल्स आर ड्रॉन, सो इस बार क्या होगा, टोटल नंबर ऑफ केसेस फिर से 35 ही है, बट दिस टाइम टू रेड बॉल्स, तो यानी कि फेवरेबल हो गया 3C2 रेड में से, लेकिन एक बॉल कैसे बची व्हाइट, तो व्हाइट का फेवरेबल क्या हुआ, 4C1, बिकॉज 4 व्हाइट में से एक बॉल। तो इसको अगर सॉल्व करेंगे 4C1 मल्टीप्लाई बाय 3 × 2 / 2 × 1, यानी 4 × 3 = 12, 12/35, यू विल गेट द आंसर। और सिमिलरली द लास्ट वन, व्हेन द ऑल द थ्री बॉल्स आर रेड, सो व्हाट इज द फेवरेबल आउटकम, फेवरेबल आउटकम बिकम 3C3 / टोटल आउटकम 7C3, यानी दिस टाइम यू विल गेट 1/35 इज योर आंसर, सो दिस इज 1/35, राइट। सो दिस इज द प्रोबेबिलिटी फंक्शन इन दिस क्वेश्चन, आपको केवल क्वेश्चन में प्रोबेबिलिटी फंक्शन कैलकुलेट करने के लिए आ सकता था, दिस डोंट रिक्वायर्ड कि म्यू सिग्मा स्क्वायर और सिग्मा को कैलकुलेट कराए, वो बोल सकता था अर्न कंटेन 4 व्हाइट 3 रेड बॉल्स, 3 बॉल्स आर ड्रॉन विद रिप्लेसमेंट फ्रॉम दिस अर्न, नाउ फाइंड द रैंडम वेरिएबल इज नंबर ऑफ रेड बॉल्स एंड देन फाइंड द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फॉर द नंबर ऑफ रेड बॉल्स, तो ये हमारा प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन नंबर ऑफ रेड बॉल्स के लिए बन गया, राइट। अब अगर मुझे कैलकुलेट करना है एज पर द क्वेश्चन म्यू सिग्मा स्क्वायर या सिग्मा, देन आई कैलकुलेट फ्रॉम दिस टेबल नाउ डायरेक्टली, कैसे, उसके लिए मैं अपनी टेबल जैसे हमने पहले किया उसको हम टेबल को बना लेंगे, दैट इज वी नो द एक्स वैल्यू 0, 1, 2, 3, वी नो द प्रोबेबिलिटी वैल्यू 4/35, 18/35, 12/35, 1/35, नाउ व्हाट इज द म्यू फॉर्मूला, म्यू सेज समेशन एक्स इनटू पीआई, राइट, एक्स आई इंटू पी आई, सो दिस इज एक्स, दिस इज पी, मल्टीप्लाई करते जाइए, कॉलम बना लिया हमने, एक 0 × 0, 1 × 2 × 3 × 1.3 यू विल गेट 1.3 अप्रॉक्सिमेटली, राइट। सो यहाँ पे मीन आपका हो गया 1.3, वंस यू गेट द मीन वैल्यू देन वी कैन कैलकुलेट द सिग्मा स्क्वायर, दैट इज समेशन प्रोबेबिलिटी वैल्यू एक्स माइनस एक्स आई माइनस म्यू होल स्क्वायर, सो नाउ दिस टाइम एक्स इज 0, 0 माइनस 1.3 होल स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय प्रोबेबिलिटी करेंगे, वी विल गेट द कैलकुलेट द वैल्यू एंड आफ्टर दैट वी विल सबमिट द वैल्यू, तो सिग्मा स्क्वायर आपको मिलेगा 0.49, तो दिस इज सिग्मा स्क्वायर एंड इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट सिग्मा दैट इज सिंपली अंडर रूट ऑफ 49, दैट इज यू गेट द आंसर ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन, राइट। सो क्वेश्चन में अगर दोनों ही वैल्यू जैसे इस क्वेश्चन में आई थी तो माइट पॉसिबल ये क्वेश्चन आपका 10 मार्क्स के केस में पहुंच जाए, बिकॉज यहां पे आपको पहले प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन भी बनाना है, उसके बाद आपको मीन वेरिएंस और स्टैंडर्ड डेविएशन यानी सिग्मा कैलकुलेट करना है, बट ये जो कॉन्सेप्ट है इसे ग्राब करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आगे आपको बहुत यूजफुल होने वाला है जब आप बायनोमियल एंड पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन पढ़ेंगे, काइंड ऑफ डिस्क्रीट डिस्ट्रीब्यूशन, तो वहां पे मीन वेरिएंस यही सब फॉर्मूले जो वापस आपको वहां पे कॉल होंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे एक बेसिक लेक्चर बनाया सो दैट यू विल अंडरस्टैंड अबाउट द डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल। सो आई होप कि आपको डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल आफ्टर लिसनिंग दिस लेक्चर क्लियर होगा, एंड अब आप प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, कैसे टेबल बनाई जाती है, क्या होता है रैंडम वेरिएबल, किस तरह से डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू चूज कर सकते हैं, वो सब आप समझ गए, and how will you calculate the mean and variance by the using of the formula summation x into px या summation pi into xi minus mu whole square, right? Now in the next lecture अब हम बात करेंगे, next topic is continuous random variable, जहाँ पे अभी हमने discrete की बात करी है, now the next is your continuous, तो वहाँ पे आप देखोगे किस तरह से continuous random variable vary करता है और उसका mean और variance कैसे calculate किया जाता है, तो जानने के लिए बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं next lecture में, thank you.